अस्सलाम वालेकुम अवाम, क्या हाल है आपका। वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज बारिश हो रही है फिर से कराची में, तो आज हमने सोचा सारे के सारे गार्डन में निकलें और गार्डन में शुगर लगा रहे हैं। बस किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा, जो कोई कर रहे हैं। अब हम एक ड्रामा शूट कर रहे हैं, हम आपको अपने मिलाते हैं वज़ीर मुमलिकत से। ये हमारा दरबार है, छोटे वज़ीर मुमलिकत का दरबार। ये देखें आप कोई सवाल इनसे करना चाहेंगे? आपका आवाम के लिए क्या पैगाम है? हमारा आवाम के लिए यही पैगाम है कि आवाम यहाँ आए और आवाम के लिए घूमने फिरने के लिए जगह बनाई गई हुई है। जैसे कि आवाम आती है यहाँ पे अपनी DSLR से पिक्चर वगैरह, शूटिंग वगैरह, पिक्स वगैरह खींच। और कुछ नहीं था बोलना। बादशाह सलामत, ये आपका दरबार है या कोई घूमने फिरने की जगह है? नहीं, ये हमारा दरबार है, ये स्पेशल बनाया है। ये हमारे लिए स्पेशल बनाया है। अच्छा, यानी ये आपने आवाम के लिए बनाया है? यानी आपकी हुक्मरानी में आवाम के लिए इतने फवायद हैं? जी जबरदस्त। अच्छा, अगर आपको बादशाह सलामत से मिलना है तो पहले इनसे अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। तो आप हमें इजाजत देंगे बादशाह सलामत से मिलने की? दरबार किस तरफ है, किस रूट हमें बता। लेकिन आप ऐसे सीधे जाके वो रहा सामने बादशाह सलामत के राइट दरबार करना पड़ेगा। बस हमें वहाँ और जाना आप वहाँ जाके बादशाह सलामत से मिलेंगे। 2 घंटे तो आप हमें खुद ले चले ना। आप चले आगे, मैं आपको खुद ले चलता हूँ। पहुँच चुके हैं बादशाह सलामत के दरबार पे और अब हम आपको मिलाएंगे बादशाह सलामत से। ये वज़ीर मुमलिकत पिस्टल लेके खड़े हैं। आप ठीक है, आप रुक जाए, थोड़ा तलाशी हो जाएगी आपकी। तलाशी ले लो, मेरी ले लो। चले आप क्या? ये भी हमारे बादशाह सलामत आज के। क्या हाल है आपके? आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। बड़ी दूर से आया हूँ मैं सरकार आपकी बारगाह में एक अपनी अर्ज़ लेके। ये कि हमें ये गार्डन ये खुलवाना है, ये जगह। देखिए आवाम अभी बाहर से हमें देख रही है, वो अंदर आना चाहती है कि हम खुलवाएं, तो क्यों नहीं खुलवा रहे? मगर लोग इस काबिल नहीं है। अच्छा, क्यों? ये देख रहे हैं हमने सारे खूबसूरती। इंतजामात किए, खूबसूरत फूल लगाए हैं, ये बाग बगीचा बनाया है, सही। मगर लोगों को यहाँ की कदर नहीं है। आप मुझे पढ़े लिखे समझदार लग रहे हैं। ये हमारे पुश्तों के ज़माने का बना हुआ है, लेकिन लोग आते हैं वो देखें, वो तोड़ फोड़ कर चले जाते सही। हैं। आपने लोगों को समझाना है। इस वीडियो के थ्रू आप मैसेज देना चाह रहे जी हैं? बिल्कुल, ये आपने समझाना है। ये जो सारी चीज़ें हैं ये आप लोगों की ही है। अब बादशाह का दौर ख़त्म हो चुका है। ये पीछे जो असला लेके खड़ा हुआ भाई, ये मेरी हिफाजत के लिए। अच्छा, जान को खतरा है आपकी? जी बिल्कुल, यहाँ पर सब चीज़ें मिलती हैं। यानी आवाम के लिए खोल दिया जाएगा, लेकिन कचरा नहीं करे आवाम। कचरा ना करे, सफाई का ख्याल रखें। ठीक है, ठीक है। सफाई निफ्स ईमान है। ठीक है बादशाह साहब, अब जाने भी दो ना, पकड़ के बैठ गए हो तुम। चलिए, आप जा रहे हैं, एक सेल्फी तो लो मेरे साथ। बादशाह साथ ही ले लेके चलो, बादशाह का साथ ही ले। अच्छा, हम अभी मिल चुके हैं बादशाह से, लेकिन ये देखिए आप बादशाह खुद अपनी कुर्सी लेके जा रहा है। बादशाह सलावत कुर्सी लेके जा। इतने कोई ये दयालु इंसान है ना, मतलब इतने कोई दयालु, ये खुद अपना काम अपने हाथ से करते हैं। अच्छा, अब हम आपको बताएं, हम ये जगह है जहाँ आवाम के लिए बंद करी है। हम लोग इधर से अंदर आए तो यहाँ अच्छा, ये वो जगह है जहाँ लोगों के लिए ताला रखा हुआ है और ये खड़े हुए होते हैं, लोगों को अंदर नहीं आने दे रहे होते, ताला लगा हुआ है और हम लोगों को आने दे दिया। तो अभी हम, और इसहाक भाई क्या हाल है आपके? कैसा महसूस हो रहा है आपको हमारे साथ बारिश में घूम के? बहुत अच्छा। चलो एंजॉय करो।
जल्दी खोल के ये बैठने की जगह है। ये आवाम के बैठने की जगह है, यानी जिस जगह हम थे वो ज़्यादा साफ़ थी, जो आवाम के बैठने की जगह है वहाँ गंदगी देखो। लेकिन ये गंदगी की भी तो आवाम ने है। तो ये इधर मेरे को ऐसा डाउट होता है कि मतलब जानवर हम लोगों से ज़्यादा साफ़ सुथरे हैं। बिल्कुल, क्योंकि ये आवाम जहाँ बैठी है ये ज़्यादा गंदा हुआ है और जो जानवर हैं वो ज़्यादा साफ़ है। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। आप देखें ना कि जहाँ बैठ रहे हैं, जहाँ खा रहे हैं, डस्टबिन यूज़ नहीं कर रहे और सारा कचरा यहीं है और इन्हीं के लिए जगहें बनाई जाती मेरे हैं। पीछे कचरा देखें आप। अब ये वीडियो का बनाने का मकसद ये नहीं था कि हम भी कोई साफ़ सुथरे हैं भाई, लेकिन हम भी कोई ऐसे दूध के धुले हुए नहीं, लेकिन कोशिश कर सकते हैं इस वीडियो के थ्रू। आप भी कोशिश करो, क्योंकि बहुत सारी बीमारियां और पानी में गंदगी ये वो आप लोगों को पता है पाकिस्तान में। तो स्टार्ट तो लो, एटलीस्ट 10 आउट ऑफ अपना 2% तो दो, बिल्कुल, कुछ तो करो, कुछ तो समझ में आए। तो बस अभी यही दिखाने का मकसद ये था कि आवाम वाली जगह ज़्यादा गंदगी हुई है, जो जानवर वाली जगह है वो ज़्यादा साफ़ है, और जहाँ कोई भी नहीं आता, आवाम का आने जाने की जगह ही नहीं है, वो हमसे भी ज़्यादा साफ़ हुआ, मतलब घरों से भी ज़्यादा साफ़ हुआ, वो मेंटेन इसलिए रखा हुआ। और वहाँ ना जाने का रीज़न, वैसे तो हमने ऐसी एक छोटा सा मजाक किया था ना जाने का, वो बादशाह जो बने थे, लेकिन हमने जो गार्डन वालों से भी पूछा वो यही रीज़न था कि वहाँ पे होती हैं शूटिंग्स और वहाँ जब आवाम जाएगी तो गंदगी होगी, तो इस वजह से वो अलाउ ही नहीं किया हुआ उन लोगों ने किसी को जाना। ये तो हम लोगों की जान पहचान है तो हम चले जाते हैं, इस वजह से किसी को अलाउ नहीं किया हुआ। तो आप ऐसे बनो, आपको कोई हर जगह अलाउ करे, अपना 100% तो नहीं दे सकते तो अपना 2% तो दो, ताकि नज़र आए वो। क्यों चल भाई, आप कोशिश स्टार्ट लेना चाहिए, कहीं से भी अपने आप से स्टार्ट लें। चलो हमने स्टार्ट लिया, आज ही लिया हम, बल्कि ऐसे थे नहीं, आज ही स्टार्ट लिया, अब आप भी स्टार्ट लो। अंकल पानी साफ़ कर रहा था कचरा, जी, तो एक आंटी ने आके वहाँ बोला कि मतलब क्यों सफाई कर रही है, हमारा ठेका तो है नहीं। तो मतलब ये किसका ठेका है भाई? हम पाकिस्तान को नहीं साफ रखेंगे तो कौन रखेगा? दरअसल हम रह रहे इस मुल्क में, हमारे इस मुल्क में टैक्स हमें देने नहीं है, सहूलतें हमें सारी चाहिए, तो और ब्लेम हम करते हैं गवर्नमेंट के ऊपर। आज जब हमारे वज़ीर आज़म साहब लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप टैक्स दें तो आपको तमाम तर सहूलियात मिलें, सफाई रखें, बिल्कुल। ग्रीन पाकिस्तान का जो उनका एक मिशन है उसे हमने ही पाए तकलीफ तक पहुँचाना है। गवर्नमेंट कितना करेगी? आप सफाई करेंगे तभी जो ये मिशन पूरा होगा। और आप देखें, अगर इस तरीके से ये देखें, आप ये हाल देखें, ये यहाँ इंसान रहते हैं और मैंने आपको वो भी दिखाया जहाँ जानवर रहते हैं। मतलब फिर ये अंजाम होता है और फिर लोग गटर उसमें गिर रहे होते हैं, तारें गिरती हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो भाई प्लीज़ सफाई रखें। हाँ तो भाई ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो, और इस वीडियो के ज़रिए हम आप लोगों को ये बताना चाह रहे थे कि जब हम आ सकते हैं तो आप लोग भी आ सकते हैं, क्यों नहीं आ सकते। लेकिन हम लोग परमिशन लेके इस वजह से यहाँ पर आ जाते हैं क्योंकि हम लोग हमेशा आते रहते हैं और यहाँ गंदगी नहीं करते। और अगर हमने इस जगह को भी छोड़ दिया खुला तो यहाँ भी वैसी गंदगी होगी जैसे रोड्स पर होती है, आम रोडों पर। तो ये मैसेज उन लोगों के लिए जो आते आते डस्टबिन नहीं यूज़ करते और खाला जी का घर समझ के कहीं भी कचरा फेंक रहे होते हैं। तो भाई मेरी उनसे यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ों को चेंज करो, अपनी जो ये हैबिट्स हैं इनको चेंज करो। कचरा रोडों पे ना फेंको क्योंकि बारिश की वजह से फिर वो कीचड़ बहुत भर जाता है, जिसकी वजह से मक्खियाँ, मच्छर और फिर बीमारियाँ बहुत आते हैं। अगर ये वीडियो मैसेज से किसी की बेजादारी हुई तो माजरत, और इसके अपने साथ अपना ख्याल रखिएगा।